वॉज क्विक। बारबेल डिजीज के हाथ से स्लिप हुई, विंड पाइप पे गिरी सीधी और गर्दन फ्रैक्चर हो गई। इट्स फेयरली अ कॉमन जिम एक्सीडेंट अनफॉर्चुनेटली। पर डॉक्टर इनकी मौत का समय क्या है? बिटवीन 5 AM to 7 AM, बट ऑटोप्सी से ही आपको एग्जैक्ट टाइम का पता चलेगा। बट ऐसे क्लियर एक्सीडेंटल केस में ऑटोप्सी की ज़रूरत नहीं है। ओके डॉक्टर, फिर तो हमारा काम हो गया, बस इस पे साइन कर दीजिए।